नमस्कार दोस्तों, टेक्स्टार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों ये वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं दोस्तों, आप अपने मोबाइल स्क्रीन के एज को कैसे लाइटनिंग दे सकते हैं और नोटिफिकेशन आने पर उसे लाइट को इनेबल रखना है दोस्तों। जैसे कि सैमसंग गैलेक्सी एसेट में होता है वो वाला फीचर, अपने मोबाइल में भी आप वो वाला फीचर ले सकते हैं दोस्तों। बहुत ही ईजी ट्रिक है, तो देखते रहिए मेरा ये पूरा वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको चले जाना है अपने प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर टाइप कर देना है आपको एजमार्क्स S8। तो आपको कुछ ऐसा वाला एप्लीकेशन दिख जाएगा, इसे डायरेक्टली इंस्टॉल कर लेना दोस्तों। तो काफ़ी अच्छा सा एप्लीकेशन है, आप डाउनलोड कर ले। और यहाँ पर देख सकते हैं 1 मिलियन डाउनलोड्स है इसको, तो काफ़ी अच्छा ही होगा एप्लीकेशन। इंस्टॉल करने के होने के बाद मैं आपको इसका रिव्यू दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अभी डायरेक्टली ओपन कर लेते हैं हम इसे। तो ओपन हो रहे में काफ़ी टाइम ले रहा है ये एप्लीकेशन। और ऐसे एप्लीकेशंस की एक बुरी बात होती है, बहुत सारी एड्स आती रहती है इसमें। आशा करते हैं इसमें कम एड्स देखे आ गई एड्स हमारी। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन हो गया है और कुछ सिंपल सा इंटरफेस है इसका दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों ये राउंडेड स्क्रीन मत रखिए, मैं आपको जो सेटिंग्स बता रहा हूँ आप डायरेक्टली नीचे आ जाइए। एज लाइटिंग पर स्वाइप अप नीचे स्वाइप करेंगे तो आप नीचे आ जाएंगे और यहाँ पर एज लाइटनिंग को इनेबल कर दीजिए आप दोस्तों। और यहाँ पर ये परमिशन मांग रहा है, आप अपनी परमिशन दे दीजिए एप्लीकेशन को। और एज लाइटनिंग मिक्स्ड कलर भी इनेबल कर दीजिए। यहाँ पर परमिशन वापस से मांग रहा है, उसे परमिशन दे दी है हमने दोस्तों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर राउंडेड कॉर्नर्स को मैं बंद कर देता हूँ और नोटिफिकेशन को सिर्फ चालू रखता हूँ मैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर साइड में मेरी जो कि अभी आप लाइनिंग देख रहे थे, तो यहाँ पर मैं होम स्क्रीन पर आ गया हूँ और अपने दूसरे मोबाइल से आपको मैसेज भेज के दिखाता हूँ व्हाट्सएप पे। तो आप देख सकते हैं कैसे ये लाइटनिंग हो रही है दोस्तों। आप देख सकते हैं साइड बाय साइड लाइटनिंग आ रही है इसकी। ये काफ़ी कमाल का फीचर है जो कि एसेट में था और बहुत लोगों को ये पसंद भी था अपने मोबाइल में लेने के लिए, तो उन्हीं के लिए ये वीडियो था दोस्तों। तो आप चाहे तो वापस एप्लीकेशन में जाके उसकी कलर भी चेंज कर सकते हैं। अभी हम थोड़ा कुछ डिफरेंट वाला कलर ट्राई करते हैं। यहाँ पर ग्रीन ले लेता हूँ, ठीक है। तो अभी वापस से मैं मैसेज भेजता हूँ और वापस से हम नोटिफिकेशन को चेक कर लेते हैं। तो वापस से देख सकते हैं दोस्तों आप, यहाँ पर एज में लाइटनिंग स्टार्ट हो गई है हमारी और बंद हो गई। दोस्तों ये अगर आपको ये फीचर पसंद आए तो वीडियो लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों अगर आपके कोई भी सवाल या सुझाव हो तो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर पूछ लेना। और आप क्या सोचते हो ये फीचर के बारे में, तो उसका भी मुझे नीचे कमेंट में बता देना। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलता हूँ आपको बहुत ही जल्द कमाल के टेक की फ्रेश वीडियो में। आपका दिन शुभ रहे।